हेयर ड्रायर सिर्फ बाल सुखाने से कहीं ज्यादा काम करते हैं। ये छुपी हुई ट्रिक्स भी हैं। नंबर 1, रिमोट कंट्रोल को प्लास्टिक रैप से लपेटें, हेयर ड्रायर से हीटिंग करें, रिमोट कंट्रोल सुरक्षा कवर तैयार है। नंबर 2, चार्जिंग केबल्स बिखरे हुए हैं, केबल्स को पेन के चारों ओर लपेटें, इसे आकार देने के लिए हेयर ड्रायर का उपयोग करें, इससे काफी जगह बचा सकता है। नंबर 3, टेप को हटाने से पहले उसे हेयर ड्रायर से गर्म करें, ये सही तरीका टेप हटाने का। नंबर 4, घर का हर कोना वैक्यूम क्लीनर हमेशा काम करने में विफल रहता है, तो टेल कंपार्टमेंट पेपर प्लास्टिक की बोतल के मुंह पर रखें, इससे कोना साफ करना आसान है। नंबर 5, ताजे धुले बालों को छलनी में डालें, एक हेयर ड्रायर और इसे उड़ाएं, आप बड़ी लहरें उड़ा सकते हैं। वीडियो देखने के लिए हमें